दोस्तों, अगर आपको सूखी खांसी की प्रॉब्लम है, आपके लिए सबसे आसान और सस्ता तरीका। पहला, आपको 10 काली मिर्च लेनी है और उसे 1 गिलास पानी में गर्म करना है और उसे ठंडा होने पर पीना है। ऐसा आपको 2-3 दिन लगातार करना है। इससे आपको सूखी खांसी से राहत मिलेगी। दूसरा तरीका, 1 चम्मच घी लेना है, उसे गर्म करके उसमें 10 काली मिर्च डाल के उसे चाटने से आपको सूखी खांसी से राहत मिलेगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करें और हमारी वीडियो को आगे भी शेयर करें।